last yesterday, no, not yesterday, Saturday, I forwarded one circuit to solve the problem for maximum power transfer theorem. I hope all of you solved this problem. सबने सॉल्व किया है क्या? It's very important for you students ki regularly solve at least one numerical. One numerical is more than enough. Because initially you did so many problems in practice, but regularly you have to solve at least one numerical based on superposition theorem, Thevenin's theorem, Norton's theorem, KVL, KCL, maximum power transfer theorem. That is very important. And I argue ki one of the student can post answers also. ठीक है? आपके answers आए थे क्या? कोई बताएगा answers? What is the value of RTH, VTH, Pmax? इसमें last question जो मैंने Saturday दिया था solve किया क्या? Anybody? Yes. What is the value of VTH, RTH? I equals to I equals to 5 ampere VTH. Yes, yes, I is equal to 5 ampere VTH. VTH equals to 36. 30? 36. What is the value of VTH? 36. 36 is right answer. 36. 36 volt is right answer. 36 is right answer. And what is the value of Pmax? RTH? 108 Pmax. What is the value of RTH? 3 ohm. And what is the value of Pmax? 108. देखो, questions are very simple. If you understood to solve a simple question, if you are able to answer or you can apply KVL, KCL, question is very easy. Only thing is always be careful while writing Kirchhoff voltage law and Kirchhoff current. You can always see ki current is, voltage is rise or drop, plus sign or minus sign. That is very important. So whatever problems we have studied already, it's more than enough. From my side, I taught you all the concepts. For your side, you have to do lot of practice, right? So this is a one question based on super node. Okay? There is one more concept. Being an electrical engineer, sometimes the questions cannot be solved by mesh analysis. You cannot apply Kirchhoff voltage law or Kirchhoff current law in some meshes or in some nodes. So that time we have to go for super mesh or super node. Super mesh, I already discussed this point, this concept super mesh in last class. If there is a current source, and you are not able to apply Kirchhoff voltage law on current source, at that time what you will do, you can apply KVL in the outer mesh. That is, combination of two mesh is called as super mesh. More than one mesh, तो अगर आप combine करके जैसे मैं ऐसा लगा रहा हूँ KVL, तो that is called as super mesh. Similarly, more than one node, more if you are applying Kirchhoff current law on more than one node, then it is called, that node is called as super node. ठीक है? इसकी जरूरत आपको हमेशा नहीं पड़ती है. There is no need of super node, but sometimes कभी-कभी question ऐसा आ जाता है कि you cannot solve that numerical without applying super node. This happens. Sometimes you have to apply super node. You have to make a super node and you have to apply. Just see this example. This is node 1 A and this is node 2 B. Okay? Node A and B, this is of course ground node. Of course, suppose question is asked ki अप्लाई Kirchhoff करंट लॉ और बाय नोड मेथड, नोड मेथड आपको ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर, फाइंड करंट इन 6 ओम और 5 ओम और 3 ओम और 2 ओम. कोई भी क्वेश्चन है कि अप्लाई नोड मेथड टू फाइंड करंट थ्रू 5 ओम और 3 ओम. तो एट दिस मोमेंट सी दिस क्वेश्चन वेरी केयरफुली.
This current is VA by 5. This current is VA minus 15 by 6. What about the current through 2 volt? Current through 2 volt. यहां से आप करंट नहीं निकाल सकते. आप देखो, एनीबडी कैन फाइंड करंट थ्रू 2 वोल्ट. इज इट पॉसिबल? इज इट पॉसिबल टू फाइंड करंट थ्रू 2 वोल्ट? हेलो, right? Can you find current through this 2 volt battery? Is it possible? I hope so. No. Or if you know, doubts and queries are always welcome. If you are having anybody having any doubt, they can ask. Huh? Because we are developing concept problems. Agar aap 100 problems solve karte to there are again 1000 problems ready. If you are able to solve 1000 problems, there are again 1 lakh numericals ready. Okay, electrical engineering branch is very vast. Numerical is never ending. Okay, आपको concept बनाना है. I always say कि do small small things. Small small things is are important. This concept will always help you in future. तो आप देखो, इसका current निकाल सकते कि आप VA minus VB by R करते थे हम. Resistance नहीं है. अगर if there is a resistance, अगर resistance है तो current निकल जाए. If there is a resistance in this branch, if there is any resistance in this branch, then VA minus 2 by R up kar sakte. But there is no resistance in this branch. Branch mein resistance nahi hai. So, us case mein aap yahan pe Kirchhoff current law apply nahi kar sakte. Is branch ka current nahi nikle. Theek hai? So, at this moment, you have to combine or join two nodes, A and B को आप एक node बना, make A and B as a one node, which is called as super node. Getting the point concept of super node? Combine A and B point, combine node A and B. Node A and B को आप क्या बोलोगे? It's a only one node that is called as super node. और मैं बता देता हूँ कि आपको आप इसको ऐसा एक node बना. This is one node. Now there is only one node which is called as super node. This is called as super node. And now you are applying Kirchhoff current law on super node. This is one junction. Now you are applying Kirchhoff current law on super node. Super node mein aap Kirchhoff current law apply karo. Kisi ko anybody having any doubt, confusion, to pooch lena. Don't think. Node A and B, current through isse hame nahi mil raha. Current passing through this voltmeter is not possible. Sorry, this voltage source is not possible. At that moment, when finding current through any voltage source is not possible, or if a voltage source is connected between two nodes without resistance, if resistance is there, no issue. If the voltage source is connected between two nodes without resistance, at that time, you have to combine these two nodes, and combination of one or more than two nodes, more than one nodes, 2, 3, 4, 5, that is called as super. Okay? I hope everybody got the idea. What is super node? Combination of more than one nodes is called as super. Now you apply Kirchhoff current law on this super node. I can say this super node as a, aap koi bhi naam de do na. Okay? Say I give this as node as Z. Okay? And voltage across super node is Z. पूरा सुपर नोड पॉइंट पे जो वोल्टेज होगा वो हो जाएगा VZ. अगर मैंने नोड का नाम दिया Z, तो सुपर नोड के पूरा सुपर नोड इस नोड के पॉइंट को पूरा नोड, अब ये वोल्टेज सोर्स है ही नहीं, सोचो ये पूरा दिस एंटायर दिस नोड इज पॉइंट इज वन पॉइंट एंड दैट इज Z एंड वोल्टेज इज VZ. और मैं इस पे KCL अप्लाई करता हूं, जस्ट यू सी VZ minus 15 by 6, one current. इसमें बीच में देखना ही नहीं आपको. Second current, VZ by 5. Third current,
outgoing Vz by 3 and fourth current Vz by 2 is equal to so find इसको सॉल्व करके बताओ Vz की वैल्यू क्या आ गई Just solve it and find the value of equation. में किसी को भी confusion है, they can ask. If you have any confusion in this writing equation, you can ask. आपको कोई confusion है तो आप पूछ सकते हैं. This super node में एक current यहाँ गया, एक current यहाँ गया, एक current यहाँ गया और एक current यहाँ गया. चार current. Vz की value बताओ. What is the value of Vz? Just tell me. 1/6 plus 1/5. 2.083. How much? 2.083. 4 point. 2 point. 2.0. All of you getting this answer? Bahut simple hai. But concept is important. Ki कभी-कभी कहीं वोल्टेज सोर्स बीच में आ जाता है तो वहां पे आप दो नोड के बीच में अगर वोल्टेज सोर्स आ जाता है इफ द वोल्टेज सोर्स इज प्रेजेंट बिटवीन टू नोड्स यू कैन नॉट अप्लाई किरचॉफ करंट लॉ एट दैट टाइम यू हैव टू कंसीडर एंटायर टू नोड्स एट वन नोड दैट नोड इज कॉल्ड एज सुपर अब ये सुपर नोड को हटा दो सुपर नोड का काम हो गया हमें सुपर नोड का वोल्टेज मिल गया एंटायर ठीक है अब नाउ यू कैन फाइंड करंट थ्रू एनी ब्रांच आपको करंट कितना निकालना है 2 ओम से निकालना है करंट थ्रू 2 ओम कितना होगा Vz by 2 करंट थ्रू 3 ओम कितना होगा Vz by 3 करंट थ्रू 5 ओम कितना होगा Vz by 5 करंट थ्रू 6 ओम कितना होगा Vz minus 15 by 6 ये सारे आंसर्स आप ला सकते हैं समटाइम्स यू हैव टू अप्लाई किरचॉफ करंट लॉ एंड वेयर और नोड मेथड वेयर राइटिंग फाइंडिंग करंट थ्रू वोल्टेज सोर्स इज नॉट पॉसिबल एट दैट टाइम यू हैव टू कंसीडर टू नोड्स एज अ सिंगल नोड एंड दैट सिंगल नोड इज कॉल्ड एज सुपर नोड ठीक है उसे हम सुपर नोड बोलते हैं I hope so everybody understood. Every day you have to solve at least one or two numericals. ठीक है ना? It's mandatory. अगर आप नहीं solve कर रहे हो तो you are cheating yourself. ठीक है? आपको एक numerical daily एक one or two solve करना है. If you are having any doubt, queries, आप WhatsApp में भी message करके वो personally पूछ लो. और क्यूरीज को क्लियर करो हैंग करके मत रखो अपने पास कोई भी प्रॉब्लम कोई भी न्यूमेरिकल कोई भी सर्किट प्रॉब्लम आपको बुक का अगर सॉल्व करना नहीं जम रहा है तो आप पूछ सकते हो एनी टाइम राइट यू हैव एम्पल ऑफ टाइम अब स्लोली ग्रिप पकड़ो डोंट हरी बट स्लोली यू हैव टू कॉन्सेंट्रेट ठीक है बिकॉज देयर आर लॉट ऑफ कॉन्सेप्ट्स इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग All the electrical engineering concept comes from generally from physics. ठीक है ना physics is also important क्योंकि law of conservation of आपने energy पढ़ा ही है law of conservation of energy is always valid ये भी आप हमेशा concept याद रखें ठीक है ना law of conservation of energy is very important
अगर इफ यू आर गेट कन्वर्टिंग वन फॉर्म ऑफ एनर्जी टू अनदर फॉर्म ऑफ एनर्जी कन्वर्जन इज पॉसिबल. तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी आपको कभी भी मिलेगी इफ यू आर गेटिंग इलेक्ट्रिकल एनर्जी एज ए आउटपुट. इलेक्ट्रिक एनर्जी अगर आपको कहीं से मिल रही है तो डैट कम्स फ्रॉम एनी अदर फॉर्म ऑफ एनर्जी. वन फॉर्म ऑफ एनर्जी इज कन्वर्टेड इन टू अदर फॉर्म ऑफ एनर्जी. इलेक्ट्रिक एनर्जी विल नॉट कम फ्रॉम एयर और आप कहीं से हवा में आ जाएगी, ये मत सोचो. कोई फॉर्म ऑफ एनर्जी आपकी कंज्यूम होगी तो वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी. जैसे कॉलेज में अगर आपका एक जनरेटर है, जनरेटर क्या कर रहा है, व्हाट जनरेटर इज डूइंग, जनरेटर इज एक्सट्रैक्टिंग एनर्जी फ्रॉम फ्यूल. जैसे आपका डीजल, डीजल जेनसेट है, तो डीजल जल रहा है, डीजल जल के क्या हो रहा है, एक मोटर चल रही है, मैकेनिकल एनर्जी बन रही है, मैकेनिकल एनर्जी जनरेटर को घुमा रही है. तो फिर दैट मैकेनिकल एनर्जी इज कन्वर्टेड इनटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी. ठीक है, और इन थर्मल पावर प्लांट भी रहता है, बिकॉज थर्मल पावर प्लांट में भी होता है ना, क्या होता है, कोल, कोयला में जो एनर्जी है वो जलता है और हीट एनर्जी में जनरेट होता है. दैट हीट एनर्जी इज कन्वर्टेड इनटू वेपर, वाटर बॉइल करके वेपर में जो भाप बनती है आपकी वेपर्स, वो डैट इज सुपर हीटेड स्टीम बनाया जाता है स्टीम टर्बाइन में, फिर उससे टर्बाइन चलता है. ठीक है, टर्बाइन इज रोटेटिंग एंड दैट रोटेटिंग टर्बाइन मैकेनिकल मोशन इज कन्वर्टेड इनटू इलेक्ट्रिक. ये आप कंसेप्ट हमेशा याद रखो, लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी. एनर्जी कहां से आती है, किसी फॉर्म ऑफ एनर्जी से दूसरे फॉर्म ऑफ एनर्जी. बेसिकली इन ऑल जनरेटर वर्क्स ऑन द प्रिंसिपल ऑफ इलेक्ट्रोमैकेनिकल एनर्जी कन्वर्शन. मैकेनिकल एनर्जी इज कन्वर्टेड इनटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी. आप किसी चीज को घुमाओगे तो वो इलेक्ट्रिक एनर्जी देगा, और अगर आप इलेक्ट्रिक एनर्जी दोगे तो फैन घूमेगा. मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल एनर्जी कन्वर्शन होता है. तो ये आप लोग मशीन टू में पढ़ेंगे, सॉरी मशीन वन में पढ़ेंगे इन सेमिस्टर फोर, इलेक्ट्रिकल मशीन वन, कि हाउ इलेक्ट्रोमैकेनिकल एनर्जी कन्वर्शन प्रिंसिपल होता है. और वो एनर्जी कन्वर्जन करने के लिए जो प्लेटफॉर्म मिलता है, जैसे ट्रेन में चढ़ने के लिए आपको प्लेटफॉर्म लगता है, आप ट्रेन में कहीं भी नहीं चढ़ सकते ना, प्लेटफॉर्म में जाना ही पड़ेगा वर्धा स्टेशन में और ट्रेन में चढ़ना पड़ेगा. वैसे इलेक्ट्रोमैकेनिकल एनर्जी कन्वर्जन के लिए जो प्लेटफॉर्म लगता है दैट इज मैग्नेटिक सर्किट. थ्रू मैग्नेटिक सर्किट आपका एनर्जी मैकेनिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी बन जाता है. ठीक है ना, मैग्नेटिक एनर्जी कुछ नहीं होता है, मैग्नेटिक सर्किट लगता है, वो मैग्नेटिक सर्किट विल कन्वर्ट मैकेनिकल एनर्जी टू इलेक्ट्रिकल एनर्जी. दिस वी विल स्टडी इन सेमिस्टर फोर. लास्ट टाइम तो आपके सीनियर को मैंने ही पढ़ाया था दिस इलेक्ट्रिक मशीन्स. दिस सेमिस्टर वी कैन सी हु विल टीच, दैट इज द अदर इशू, राइट. तो आई होप सो आपके फर्स्ट यूनिट में किसी को कोई डाउट्स नहीं होना चाहिए. डिपेंडेंट सोर्स वगैरह के क्वेश्चन सब आप सॉल्व कर सकते हो. I hope so everybody having a syllabus. सब लोग सिलेबस से फेमिलियर है, किसी के पास कोई डाउट्स नहीं होना चाहिए. एक क्वेश्चन थेवेनिन थ्योरम का डिपेंडेंट सोर्स के लिए मैंने नहीं करा है. ठीक है, स्लोली आई एम एडिंग वन वन क्वेश्चन, एक्स्ट्रा क्वेश्चन इन दिस बोर्ड. तो हाउ टू सॉल्व न्यूमेरिकल्स ऑफ थेवेनिन थ्योरम बेस्ड ऑन डिपेंडेंट सोर्स. अगर डिपेंडेंट्स, इफ देयर इज नो डिपेंडेंट सोर्स, तो थेवेनिन थ्योरम का क्वेश्चन कल सॉल्व किया है. आई होप, आई डोंट नो हाउ मेनी स्टूडेंट्स हैव सॉल्व, बट मेंटेन योर रजिस्टर, कि आपको इंटरनल मार्क्स के लिए वो रजिस्टर दिखाना पड़ेगा मुझे व्हेनेवर यू कम बैक टू कॉलेज, राइट. तो आप मेंटेन रखो रजिस्टर. ठीक है, मैं आपको सॉफ्ट कॉपी में नहीं बोल रहा हूँ, आई वॉन्ट, आई बिलीव ऑन हार्ड कॉपी. ठीक है, तो आप हार्ड कॉपी में मेंटेन करो आपका रजिस्टर, लास्ट में मैं देखूंगा एक बार. ठीक है, इफ योर रजिस्टर इज कंप्लीट अप टू डेट यू विल गेट फुल मार्क्स, 10 out of 10 इंटरनल मार्क्स जो आपके 10 out of 10 दे. ठीक है, वो आप मेंटेन करो विथ डेट. तो एक क्वेश्चन बनता है कि हाउ टू सॉल्व न्यूमेरिकल बेस्ड ऑन थेवेनिन थ्योरम ऑफ डिपेंडेंट सोर्स. तो डिपेंडेंट सोर्स के क्वेश्चन हमने थेवेनिन थ्योरम के नहीं किए है, वो आप एक करने की कोशिश.
maybe question of Thevenin's theorem or maximum power transfer theorem. अगर dependent source आ रहा है, whenever there is a dependent source, how to solve? How to solve it? Dependent source आ रहा है तो how to solve? ठीक है? How to solve this numerical based on dependent source? और आई कैन से दिस इज अ क्वेश्चन ऑफ मैक्सिमम पावर ट्रांसफर. आपको मैक्सिमम पावर आरएल में ट्रांसफर करना है यूजिंग थेवेनिन्स. यू हैव टू ट्रांसफर मैक्सिमम पावर इन दिस सर्किट यूजिंग थेवेनिन्स. तो फर्स्ट स्टेप क्या करोगे आप, ओपन सर्किट करो टर्मिनल एबी, एबी टर्मिनल बनाओ, एबी टर्मिनल बनाया और इसको क्या करेंगे आप, ओपन करेंगे. ठीक है, गो फॉर दिस ओपन सर्किट. सेकेंड स्टेप करंट निकालो. करंट क्या हो जाएगा, टेक दिस एज फाइंड करंट. करंट निकालने की कोशिश करो आप. 15 करंट फ्लोइंग इज आई एक्स, या आई ले लो और आई इज इक्वल टू आई एक्स हो जाए. आई एक्स ले लो या आई ले लो, चलो आप आई लेके करते. 15 माइनस 2i माइनस 5i प्लस से माइनस ड्रॉप, ड्रॉप मीन्स माइनस 3ix इज इक्वल टू 0 एंड ix इज इक्वल टू i. ये सॉल्व कर लो आप, कितना हो गया i इज इक्वल टू ix इज इक्वल टू कितना हो गया, कितना हो रहा बताओ, जस्ट टेल मी. 1.5 एम्पीयर. ठीक है, वेरी सिंपल है, आ जाएगा सबका 1.5 एम्पीयर. नाउ फाइंड बीटीएच, बीटीएच फाइंड करो. देखो डिपेंडेंट सोर्स आ रहा है तो डोंट वरी अबाउट डिपेंडेंट सोर्स, जस्ट यू गो ऑन अप्लाइंग केवीएल एंट्रीज. फाइंड वीटीएच, माइनस से प्लस राइज पीआईएक्स, यहां पे ड्रॉप और उल्टा जाएंगे तो राइज ही होगा. माइनस 5 इंटू आई एंड माइनस 0 माइनस वीटीएच इज इक्वल टू 0. तो वीटीएच इज इक्वल टू कितना आ रहा बताओ, इक्वेशन दिख नहीं रहा है ना, दिस इज द इक्वेशन. 3ix माइनस प्लस 5i माइनस 0 माइनस VTH इज इक्वल टू 0, VTH इज इक्वल टू. ठीक है, बी केयरफुल, अगर इक्वेशन में किसी को प्रॉब्लम है तो दे कैन आस्क. ओके, नेक्स्ट आरटीएच या जेडटीएच जो निकाल रहे हैं, इसमें हमने हमेशा पढ़ा है कि डिपेंडेंट सोर्सेस आर नॉट डीएक्टिवेटेड, डिपेंडेंट सोर्स को हम डीएक्टिवेट नहीं कर सकते. डिपेंडेंट सोर्सेस आर नॉट डीएक्टिवेट, हम डिपेंडेंट सोर्स को रिमूव नहीं कर सकते, इसीलिए RTH और या ZTH निकालने का प्रोसीजर इंटायरली डिफरेंट है. इन केस ऑफ थेवेनिन थ्योरम, नॉर्टन थ्योरम, बेस्ड ऑन डिपेंडेंट सोर्सेस,
यू कैन नॉट डायरेक्टली फाइंड ZTH एंड RTH. आप इसको हटा दो और इसको हटा के आप ZTH नहीं निकाल सकते. दैट इज अ रॉन्ग मेथड. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. मेक इट इन योर माइंड दैट डिपेंडेंट सोर्सेस आर नेवर डीएक्टिवेटेड. अब थ्योरम्स में भी हम हमेशा लिखते हैं कि लीनियर बायलेटरल नेटवर्क कंसिस्टिंग ऑफ एनर्जी सोर्सेस कैन बी रिड्यूस इनटू अ सिंगल वोल्टेज सोर्स कनेक्टेड इन सीरीज विद द रेजिस्टेंस. बट वहां पे हम हमेशा लिखते हैं कि RTH इज द रेजिस्टेंस सीन अक्रॉस टर्मिनल AB विद ऑल एनर्जी ऑल इंडिपेंडेंट एनर्जी सोर्सेस डीएक्टिवेटेड. डिपेंडेंट सोर्स को हम रिमूव नहीं कर सकते. इस केस में आपका ZTH निकालने का पूरा मेथड ही चेंज हो जाए. ZTH निकालने का पूरा मेथड ही चेंज हो जाए. इसमें एक सिंपल मेथड बेस्ट है कि हमने थेवेनिन थ्योरम पढ़ा है नॉर्टन्स थ्योरम. तो आप नॉर्टन्स थ्योरम में आ जाओ. आप नॉर्टन्स करंट निकालो. ठीक है. व्हाट यू विल डू फाइंड नॉर्टन्स करंट. VTH अपॉन नॉर्टन्स करंट गिव्स यू ZTH. सेकंड स्टेप में हम क्या करेंगे. नॉर्टन्स थ्योरम अप्लाई करेंगे. अब इसमें ISC निकालेंगे. VTH आपका निकल चुका है 12. ISC फाइंड करेंगे शॉर्ट सर्किट करंट. अप्लाई KVL और KCL आपको जो मेथड लग रही है वो अप्लाई करो. ISC फाइंड करो. ये जो RTH होगा या ZTH होगा वो होगा VOC या VTH by ISC. इस मेथड से आपका RTH निकलेगा. आपको बहुत केयरफुल रहना है कि व्हेनेवर देयर इज ए डिपेंडेंट सोर्स व्हेनेवर देयर इज ए डिपेंडेंट सोर्स इन द सर्किट यू कैन नॉट डीएक्टिवेट डिपेंडेंट सोर्स. इंडिपेंडेंट सोर्सेस आर डीएक्टिवेट. आपको अलग से एबी के अक्रॉस नहीं निकालना. आपको क्या निकालना है. पहले VTH निकालना फिर ISC निकालना. VTH बाय ISC आपको मैक्सिमम पावर आ जाएगा. ये आपको केयरफुल रहना पड़ेगा. ठीक है. एनीबडी हैविंग एनी डाउट दे कैन आस्क. ठीक है. कुछ भी कंफ्यूजन है थोड़ा सा भी तो आप पूछ सकते हो. You can ask. बाकी आपका वर्क है. ठीक है. तो आप एक एक ये क्वेश्चन सॉल्व कर लो. हो गया. ठीक है. एनीबडी हैविंग एनी क्यूरीज डाउट वी कैन डिस्कस. अगर आपको प्रॉब्लम सॉल्व करना नहीं जम रहा है इफ एनीबडी हैविंग एनी प्रॉब्लम तो आप देखो टाइम निकाल के यहाँ पे आ जाओ और यू कैन आस्क मी. आप व्हाट्सएप में लिखो क्वेश्चन को और पूछो. ठीक है. क्योंकि आई एम नॉट श्योर कि हर कोई सॉल्व कर सकता है. आप सिंपल बुक इश्यू करो. बीके मेहता की बुक इश्यू करो. बेसिक बेसिक प्रॉब्लम्स पे वर्क. केवीएल केसीएल बस सिंपल करंट निकालना. करंट निकालना सीखो. अगर आपने ये जो मैंने अभी तक के पढ़ाया ये यूनिट आपको आ गई मीन्स आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का कोई भी सर्किट बेस्ड न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हो. अदरवाइज आप नहीं कर सकते. आपको बहुत केयरफुल रहना पड़ेगा. बी श्योर. इतने जल्दी नहीं होगा केवीएल केसीएल बेस न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए.
It requires a lot of patience, a lot of practice. One day work नहीं है. अब simple simple books के questions लो and whatever assignment, homework I am giving a circuit problem, try to solve it. मैं आज भी दूंगा एक दो questions. उसे ईमानदारी से solve करो. If you are having doubt, queries पूछो. ठीक है? ये excuse आप 4 साल के बाद किसको दोगे? कोई gate exam देना है, IAS exam देना है, any electrical engineering की स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड MSEB की एग्जाम देना है, तो सर्किट एनालिसिस कैसे KVL लगाना है, डिपेंडेंट सोर्स में VTH कैसे निकालना है, अब कैसे निकालो, ठीक है ना. डोंट प्रिपेयर फॉर गेट एट दिस टाइम. आपको गेट की प्रिपरेशन अभी नहीं करनी. यू स्टडी योर सब्जेक्ट. योर सब्जेक्ट इज प्रिपरेशन ऑफ गेट. ये याद रखो. आप एक क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो इस अच्छे से. ऐसा ही क्वेश्चन सिंपल बेसिक सर्किट क्वेश्चन आता है जो इस गेट का उसका लॉजिक रहता है कि वो हिलता नहीं है. और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग धीरे धीरे बहुत टफ हो गई, हार्ड हो गई. ठीक है. तो आपको आपके पास बिल्कुल व्हाट इज द कॉन्सेप्ट ऑफ सुपर नोड, सुपर मैश, डिपेंडेंट सोर्स, इनके सर्किट एनालिसिस आपको एक बार आ गए, देन यू कैन सॉल्व प्रॉब्लम्स, राइट. तो आप इसको, आई होप एवरीबडी अंडरस्टूड RTH की वैल्यू. किसी ने फाइंड की है तो बताओ. RTH इज VTH बाय ISC. अब अगर आपने नॉर्टन थ्योरम में ISC फाइंड किया ही है बहुत बार, नॉर्टन थ्योरम में, अगर आपको नॉर्टन थ्योरम का न्यूमेरिकल सॉल्व करना नहीं आ रहा तो फिर आप फंस जाओगे. ठीक है, राइट. आई विल स्टॉप हियर. ठीक है, इफ एनीबडी हैविंग एनी डाउट क्यूरीज वो पूछ सकते हो. रिकॉर्डिंग आई विल अपलोड इन YouTube. ओके, एनीबडी हैविंग एनी डाउट? नो सर. ओके, आई विल स्टॉप हियर. इसका आंसर देना, ठीक है? यस सर. ओके.